study and learn from great masters, reading their works in translation, listening to them sing beautifully. And of course, including the legend, Javed Akhtar, who deserves a round of applause just for being here. But how do you introduce a legend? It's virtually impossible to do this man justice. He is a scriptwriter, lyricist, activist, and prolific poet. But more than that, he is a living repository of poetry. He is an inspiration for many generations. Mr. Javed Akhtar. So why don't we begin with a basic question. What is a ghazal? Ghazal is an extremely popular form of poetry, popular genre. But I suppose many people feel a bit shy to ask, actually, what is ghazal? I'm happy that somebody has asked that. There are many people who perhaps would not be able to differentiate between a ghazal and a nazm, or a ghazal and a geet. Ghazal is an extremely interesting genre. It is written in India, in Urdu, in Hindi, in Gujarati, in Punjabi, across the border also, in Punjabi, in Urdu, in Saraiki, in Pashto. And in Europe, you'll be surprised to know that lot of German poets write ghazal. Ghazal is written in Hebrew also. In Persian, of course, the masters have been born in Persian. But it started its journey from Arabic. And then it changed with time. In different societies, in different countries, and in different eras, it became very, very different. It is no longer what it was to begin with. But let's talk of the structure first. Ghazal is like a packet of assorted biscuits. There is one packet, but you have different kind of biscuits within the packet. Every share means a couplet, which is two lines. Every share is a complete little poem in itself. It is a complete statement. Now, if every share is complete, why it is a part of a particular ghazal, it can go anywhere. These are couplets which are strung together by the virtue of the meter and the rhyme. When it is started, like in Doha, say, Rahiman muskil la padi, tedhe dohu kaam, seedhe se jag na mile, ulte mile na raam. So, tedhe dohu kaam, us seedhe se jag na mile, ulte mile na ram. So, ram or kaam is the rhyme. In English, if you say, Wordsworth says, a flower by a mossy stone half hidden from the eye, fair as a star that only one is shining in the sky. So, eye and sky are the rhymes. When ghazal started, it also had a rhyme to what is interesting that to begin with, ghazal did not have its own identity. Ghazal used to be the kind of a preface, or shall I say a promo or trailer, of a long qasida, which was like a saga, rhymed saga, metered saga. It used to be the beginning of it. It took perhaps 2,000 years back. But gradually it broke away and it found its own identity. But in Arabic, in Sanskrit, in Latin, in Greek, you have rhymes. There is one more thing that ghazal acquired when it traveled to Iran and came to Persian literature. That is called radif. The first couplet of the ghazal
has rhymes in both the lines and has radif. Radif is not compulsory. A ghazal can be without radif also, but more often than not, ghazals have radif. I'll give you both examples. Now, what is radif? While the rhyme keeps on changing, radif is recurring. Radif is continuous. Dilan nada tujhe hua kya hai? Aakhir is dard ki dawa kya hai? Now, kya hai is the radif. Dawa, hua, other rhyme. You won't find this radif in English. You won't find it in Greek, in Arabic. We took it from Persian. And in our languages, wherever we write in any Indian language, including Urdu, we use radif also. Sometimes it is not there, like Jigar Kasher, Tera Tasavvur, Shab Hama Shab, Khilwate Ghambi, Bazme Tarab. Now it doesn't have radif. So radif is not compulsory, but it is desirable. And more often than not, poets use radif. Rarely you will see a ghazal, like in all the ghazals that I have written, perhaps there is only one ghazal that doesn't have radif. Main pa saka na kabhi is khalish, khalish mean uljhan. Main pa saka na kabhi is khalish se chutkara. Wo mujhse jeet bhi sakta tha, jaane kyun hara. To hara aur chutkara isme, magar iske aage kuch nahi. Now this first shair, first couplet, which has rhyme in both the lines, is called matla. Matla in dictionary means horizon. So this is the horizon of the ghazal. Now the ghazal will appear on this horizon. And after that, after the matla, the first line doesn't adhere to the rhyme or radif. Second line does. Like, dil-e-nada tujhe hua kya hai? Aakhir is dard ki dawa kya hai? Ye matla hai. Hame mushtaq aur wo bezar. Ya ilahi, ye majra kya hai? Second line mein you come back to the rhyme and you come back to the radif. This is the structure. Now, since you have to make a complete statement in two lines, you have to be very precise. And for that, when we want to say something, we make develop, even in a conversation, if we want to say something in one word, gradually we develop certain symbols that if I say this, my friend or my colleague or my partner or my spouse would know what I mean. Same way, whenever you have to be precise, you develop symbols which tell you all that is not there, as a matter of fact. So over the years, ghazal also developed symbols. And what is interesting and very telling, that the symbol is maikhana. Quite often people think that it is about sharab. It is only used as a symbol. Maikhana is the symbol of free thinking. Maikhwar or rind is the man who is a liberated person, one who drinks. Haram, the mosque, or dar, the temple, they are the symbols of fundamentalism and conservative attitudes. Wise, the preacher, Zahid, the Puritan, Nase, one who is a moralist. These are the villains of ghazal. Rind is the hero. And over the years, for hundreds of years, when you trace the history of ghazal particularly, I'm more familiar with Indian poetry and Urdu ghazal, it is by temperament anti-fundamentalism. It is by temperament agnostic and sometimes even atheistic. Now, 200 years or more than 200 years ago, if Mir Taqi Mir writes,
जाय है जी निजात के गम में मोक्ष, कि मेरा दिल जो है वो मोक्ष के गम में जा रहा है। जाय है जी निजात के गम में, ऐसी जन्नत गई जहन्नुम में। गर उससे भी पुराना शायर, गर काबा ढह गया है तो क्या जाए गम है शेख। नो, शेख इज अनदर पर्सन फ्रॉम द हरम, फ्रॉम द मॉस्क। गर काबा ढह गया है तो क्या जाए गम है शेख। ये कौन से गम की जगह है अगर काबा टूट गया तो। कुछ कसरे दिल नहीं है, दिल का महल नहीं है, कुछ कसरे दिल नहीं है कि बनाया ना जाएगा। और गालिब से हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। तो एज मच फॉर द फेथ एंड गजल ऑन वन हैंड हैज बीन प्रीडोमिनेंटली रोमांटिक। गजल हैज बीन अबाउट द लव बिटवीन अ मैन एंड वूमन, बट एट द सेम टाइम एट एवरी स्टेज एट एवरी पॉइंट ऑफ टाइम गजल हैज रिफ्लेक्टेड सोशियो पोलिटिकल कंसर्न्स, टॉक्ड अबाउट इनजस्टिस इन द सोसाइटी, इनइक्वालिटी अबाउट द सोसाइटी, बट इन देयर ओन लैंग्वेज। लाइक जिन्हें प्यास है उन्हें कम से कम, जिन्हें प्यास कम उन्हें दम बदम। मेरे साकिया तेरे मैं कदे का निजाम है कि मजाक है। नाउ इट इज टॉकिंग अबाउट इनइक्वालिटी ऑफ सोसाइटी। जिन्हें प्यास है उन्हें कम से कम, जिन्हें प्यास कम उन्हें दम बदम। मेरे साकिया तेरे मैं कदे का निजाम है कि मजाक। या एक और, इतना रोक सकता हमें जिंदा ने बला क्या मजरूह, कि मुसीबतों का जो जेल है जो कैद है ये हमें क्या रोक सकेगी। रोक सकता हमें जिंदा ने बला क्या मजरूह, हम तो आवाज हैं दीवार से छन जाते हैं। ये जो गजल थी और है वक्त के साथ चेंज होती रही, उसकी लैंग्वेज भी चेंज हुई, उसका स्टाइल भी चेंज हुआ। ये सिर्फ तफरी की चीज़ नहीं है। और आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि 60 बरसों में हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में जितनी पोइट्री कोट हुई है, किसी ने उसका सर्वे किया, मोर देन 90% ऑफ पोइट्री इज फ्रॉम गजल। उसकी वजह क्या है कि ये दो लाइनें उसकी कोटेबिलिटी बहुत कर देती हैं। दो लाइन में आप पूरी बात कह देते हैं। वैसे मुझे पॉलिटिशियन से थोड़ी ये शिकायत है कि वो शेर थोड़ा गलत पढ़ते हैं, मगर चलो खैर अभी पढ़ रहे हैं, शायद ठीक हो जाए। बाकी भी कौन से काम ठीक करते हैं। सो यू स्पीक अबाउट द सोशल अवेयरनेस that is inherent in a ghazal. And my question is, from someone who was born and raised in Canada, how is a ghazal form relevant to the next generation? How do we sustain this form for a generation that may not have the command of the language, but has that junoon and that passion for justice, for social awareness? You know, at the cost of repeating myself, because this is something that I have said just in another session, so with my apology to people who were there also, what is happening that perhaps in early, late 60s, early 70s, the middle class decided that perhaps our priorities and the priorities of our parents were not right. They did not understand that it is the money makes them heir. So, as some Milabad Hindi poet has said very rightly, dhande ki kuch baat karo, kuch paisa jodo. So, that is what we started doing. The middle class basic concern became, and we got opportunities also. I look at my family. I mean, okay, fine, I am in film industry and
that has certain advantages. But my first cousin, my second cousin, their children, so on and so forth. I think each one of them in my larger family is today earning at least 10 times more than the parents. We have to accept that in spite of all the shortcomings and confusions and corruption and incompetence and wrong policies or whatever, in last 25, 30 years, the middle class has taken a leap ahead as far as the monetary or economic situation is concerned. In my childhood, it is beyond imagination for the middle class to have think of a car. वो तो तांगा अगर पूरा कर लेते थे तो वो भी बहुत बड़ी बात थी, वरना तांगे में दो तीन और भी लोग बैठ जाया करते थे. But I'm afraid that in this race towards affluence, we ignored certain things. We left something behind, like aesthetics, art, culture, literature, language. They came down, if at all they were on a list of priority, they were perhaps at the rock bottom. And we are paying the price of it. See, all of it, enmities, regionalism, communalism, casteism, corruption, they are not invented by last few decades. They were always there. But they were never so ugly. They were never so blatant. Somewhere the decency, jaise kehte hain, aag ki sharm, tehzeeb, wo kahin kam ho gayi. एक सर्टन संस्कार दैट वी हैड, वो कहीं थोड़ा सा अगर पूरा तो नहीं गया तो कम से कम आउट ऑफ फोकस हो गया. अब पोएट्री भी आप देखिए, आई नो सो मेनी एफ्लुएंट फैमिलीज इन बॉम्बे एंड दिल्ली वेयर द बुक्स वर बॉट बाय द इंटीरियर डेकोरेटर. इट्स अ फैक्ट. And in many houses and many offices, you will see Encyclopedia Britannica because it has dark brown leather cover and it matches the furniture. It's a fact. It is funny, but it's a fact. It's tragic. Mm. So now when the child has never heard their parents talking about poetry or literature, when the child has never been taken to a poetry recital, and sometimes I think perhaps it is good, because if the child would have gone to a Kavi Sammelan and Mushara, he would have never read poetry again. So perhaps in a way it is good also, with the kind of poetry you get to hear nowadays. So we got disconnected with language. Technology also has upstage language to a great extent. I wonder if there would have been these mobile phones available, whether Romeo had gone under that balcony or not. So what jo availability hai cheezon ki, jaldi se, life is gaining tempo, speed. But I'm afraid that we are gaining speed at the cost of depth. जल्दी तो हो रहा है, गहरा नहीं हो रहा, ये गड़बड़ है. अब वो क्या करें, उसके लिए स्पीड तो कम नहीं कर सकते, अब कुछ और तरकीब सोचनी पड़ेगी. तो कहीं ये पोएट्री वोट्री ऐसा लगा है, ऐसा बेकार काम है तो. और शाम वाम को कभी भी बहुत, जो अपना दिन भर बेईमानी का धंधा करने के बाद शाम को मद्रास सिल्क का लुंगी कुर्ता पहन के एक विस्की का ग्लास लेके, अगर उन्होंने जगजीत सिंह लगा लिया या मेहदी हसन लगा लिया तो चलो हो गई, लिटरेचर की खिदमत हो गई. तो ऐसा कुछ ऊपर ऊपर चल रहा है. एक बहुत अच्छा, एक शायर ने बहुत अच्छा लिखा है, सतह का मतलब है सरफेस. मुझको गहराई में उतरना है, मुझको गहराई में उतरना है, पर मैं गहराई सतह पर चाहूं. तो प्रॉब्लम यह है सोसाइटी का. अभी हम लोग जरा, मुझे ऐसा लगता है कि जो गलती हमने की थी हमारी अगली जनरेशन शायद नहीं करे, और उसको ये एहसास हो कि ये कुछ जो लॉस है ये अच्छा नहीं है.
आप अपने सोसाइटी से, अपने समाज से, अपनी ज़मीन से, अपने मुल्क से, अपने इतिहास से कनेक्ट कैसे होंगे बिना जबान के? भाषा ही तो कनेक्ट करती है आपको। जब वही नहीं रहेगा तो फिर रूटलेस हो गए। मैं नहीं कहता कि हमारे बच्चों को इंग्लिश स्कूल नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए, उसके बगैर काम नहीं चलेगा आपका। द वर्ल्ड इज श्रिंकिंग, बट इट्स सो सैड दैट वी आर लर्निंग समथिंग एट द कॉस्ट ऑफ समथिंग एल्स, दैट शुड नॉट हैपन। देखिए, जो पेड़ है वो अगर उसकी शाखें नहीं होंगी और वो उसका तना नहीं होगा और दूर तक उसकी टहनियाँ नहीं जाएंगी तो वो बड़ा पेड़ ही नहीं होगा। लेकिन अगर उसकी टहनियाँ फैलती चली जाएं और जड़ें ही ना हो तो वो तो गिर जाएगा। जितना फैलना है ऊपर उतनी ही जड़ें ज़मीन में जानी चाहिए। हमारा अपने कल्चर से, अपने लिटरेचर क्या है? लिटरेचर इज द हिस्ट्री ऑफ कॉमन मैन। पोइट्री क्या है? अच्छी पोइट्री क्या है? इट इज़ द कनेक्टिव ड्रीम ऑफ अ सोसाइटी, ऑफ देयर एस्पिरेशन, देयर एप्रीहेंशन। और जो बड़े शायर हैं उनकी तो शायरी ऐसी है। गालिब इज नोन टू बी अ जीनियस नॉट फॉर नथिंग। उसका एक शेर है, बहुत मुश्किल ज़माने है उस ज़माने में, उस ज़माने में भी गालिब के बारे में कहा जाता था कि ये बहुत मुश्किल ज़बान लिख रहा है। ये कुछ लड़के उठ के जा रहे हैं, जाके अभी पोइट्री की कोई किताब खरीदेंगे। उन्होंने कहा हम काम अभी शुरू कर देते हैं, क्यों वेट करें। हूं गर्मिये तसव्वुरे फर्दा से नगमा संज, मैं अंदली पे गुलशने नाफरीदा हूं। आई एम सिंगिंग बिकॉज ऑफ द एक्साइटमेंट दैट is generated in me when I think of the future. I am the lark of a garden that is yet to be made. That is how a good poet looks towards the future. Iska to Ghalib ke to aise aise sher hai. Sir Sayyid ne ek kitab likhi thi. Sir Sayyid was a young man, Ghalib was an old person that time. Hona hi chahiye tha ki Sir Sayyid ko zyada progressive hona chahiye, लेकिन गालिब था। तो उसने एक किताब लिखी थी कि मुगल कोर्ट्स के जो लॉस थे वो क्या थे और कितने अच्छे थे और ये थे होते, इस पर पूरी एक किताब लिख के गालिब को भी भेजी। गालिब ने उसके जवाब में कहा, ये सब बातें भूल जाओ, ये सब पास्ट को ग्लोरीफाई मत करो, आगे देखो। और आगे ये जो गोरे आए हैं इनकी जो साइंस है ये है फ्यूचर इस दुनिया का, इसको समझो और इसे जानो। इस बात को उसने शायरी में भी कहा कि ईमा मुझे रोके है तो खींचे है मुझे इश्क, कि जो फेथ है वो मुझे पीछे खींच रहा है और जो मेरा शौक है वो मुझे आगे ले जा रहा है। काबा मेरे पीछे है, कलीसा चर्च मेरे आगे। चर्च इज द सिंबल ऑफ द वेस्टर्नाइजेशन। तो ये शायरी जो है हमारी, चाहे आप ये दोहे आप देखिए, दो लाइन में हमारे शायरों ने क्या क्या लिख दिया है। इट्स द मिसफॉर्चून ऑफ द वर्ल्ड नॉट कबीर दैट दे डोंट नो हु इज कबीर और कबीर ने क्या लिखा है। तो मुझे ऐसा लगता है, आई एम नॉट पेसिमिस्टिक अबाउट इट, आई फील दैट द यंगर जनरेशन इज इन अ क्वेस्ट, द यंगर जनरेशन इज एंथुजियास्टिक। आई फील सो टच्ड एंड सैड, आई गो टू डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस, टू कॉलेजेस, एंड सो मेनी यंग बॉयज एंड गर्ल्स कम टू मी हु राइट पोएट्री। नाउ दे हैव एंथुजियाज्म, दे हैव पैशन, बट एवरी आर्ट हैज टू थिंग्स, इमेजिनेशन, पैशन, feelings, fantasies, but at the same time a craft. And that craft is like mathematics. It is cold-blooded, it is real and uncompromising.
they don't know the craft. They have feelings, they have passion, they have imagination, but they have no control over craft. And I think time has come, there have been schools of art and painting, there have been schools of music, there have been schools of dance, but I don't know, for reasons unknown, there have never been a school of poetry. Time has come, then we should have a school of poetry. Okay, we'll take questions after the session, but you talk about the world getting larger and that there's a benefit but also a danger to that. In keeping with that, what is lost when a ghazal is translated? Because there are these symbols you talk about that have so much meaning just in one word. And when you translate in English, sometimes there's no equivalent to that. So what is lost in that translation? You know, it is ironical that languages were made for communication, but more often than not, language becomes a barrier in communication. But the only window you can find in that wall is the translation. I mean, obviously, that is the poor second, but that's the only second you have. It's difficult to translate from one language to another. It's not an easy job. And particularly poetry. It's very tough in prose also, because words are not only what they are in the dictionary. We tend to translate the meaning which is in the dictionary. Words are like people. You know, you are sitting in a room, the door opens, a person enters. The first thing that attracts you, if you have never met this person before, is the appearance, physical appearance of the person. And then you are introduced and you come to know this person is a doctor from Bombay. And then when you talk to the person, then you realize, oh, this person lives in such a locality. As a matter of fact, he's a neighbor of one of your friends. And when he was in college, he knew your second cousin, and so on and so forth. That is how gradually you slot this person. Now, he is not only a doctor, he is not only so-and-so, he is much more, and you understand. The same way, when you hear a new word, the first thing that strikes you is the sound of the word, that is the physical appearance. And then the second thing is the vocation. Like this person is a doctor, every word has a vocation to carry this meaning. That is the job of the word. But the word is also known by the company it has kept. So gradually, it is said in psychiatry that when you hear one word, at least in an average mind, 50 references are made. Now, what reference this word makes in your subconscious, that's equally important. In translation, we tend to take only one side, this man is a doctor. Or this word means this. But what about the environment in which this word has been used? That we don't translate. What about the sound of this particular word? That sound cannot be translated. So yes, somebody has said so very aptly that translating poetry from one language to another is like trying to pour perfume from one bottle to another. However carefully you do it, you will lose a lot of fragrance. But what is the choice? Imagine if they would not have been in translation, you would not have read Dostoevsky or Chekhov or Balzac. So that's the only choice we have. So thank you, Javed Saab. Now we will open up the floor for questions. Before we open it to the question, okay. I want to open a secret. A friend who is sitting here writes poetry, writes ghazal in English. So I'll request her to recite one English ghazal.
So, as you all know, there are some words in Urdu that you can't translate or duplicate. But this is my humble attempt in writing in English. Bleeding light. With your breath in her lungs, she dies with every exhalation. With your breath in her lungs, she dies with every exhalation. If only she could inhale without exhaling, she would live by dying. The ground is not low enough to prostrate before him. How can her candle flicker in the sun? This fire is undying. Her throat must be dry to know thirst. Every drop is an ocean. To drink without a cup is to shed tears without crying. Only the pen knows how to bleed, how to draw blood without bleeding. When every vein fills with light, I will stop sighing. Thank you. So, questions? Okay, yes, we can't go without hearing one of his ghazals. We'll do that. मुझे पता है कि कितनी भी अकलमंदी की बात करो मदारी से तमाशा देखे बिना नहीं छोड़ते लोग तो कर लेंगे अभी शुरू करते हैं ये वो भी कर लेंगे गुड आफ्टरनून सर माई क्वेश्चन इज टू यू जावेद साहब एक सिंपल सा क्वेश्चन है गजल गाई जाने के लिए ही बनी थी या बाद में गाई जाने लगी गजल गाई जाने के लिए ही बनी थी या बाद में गाई जाने लगी बाद में गाने लगे और उसके बाद फिर गाए जाने के लिए भी लिखी जाने लगी मगर वो आपने सुनी है कैसी होती है तो उसके बारे में द लेसर वी टॉक अबाउट इट द बेटर यहाँ पोएट्री की बात हो रही है तो क्योंकि पहले ये भी सही है कि वक्त के साथ जैसे पहले बड़े मीटर भी बड़े डिफ़िकल्ट इसके होते थे फिर उसके बाद इसके मीटर थोड़े से कंट्रोल में आए मेरे ग्रैंडफादर भी पोइट थे अब हालांकि उनकी इधर उधर पोइट्री छपती रही उनका कलेक्शन कभी नहीं छपा और वो कलेक्शन अब मैं छपा रहा हूँ दो चार महीने में छप जाएगा उन्होंने एक गज़ल लिखी थी जिसकी एक लाइन एक फुल स्केप पेज में आती थी वन लाइन तो उसका मीटर इतना लंबा था पहले भी काफ़ी लंबी मीटर होते थे लेकिन धीरे धीरे फिर वो कंट्रोल में आ गए टुडे व्हाट वी राइट इन इंडिया और इंडिया से मतलब उर्दू हिंदी पंजाबी गुजराती मराठी इसमें बहुत अच्छी गज़ल लिखी जा रही बंगाली में भी मैंने बंगाली की मैंने सुनी या पढ़ी नहीं है मुझे किसी ने बताया कि वहाँ भी होती है लेकिन यहाँ से तो मैं वाकिफ हूँ और यहाँ हमारे कुछ पंजाबी दोस्त बैठे हुए हैं तो मैं एक पंजाबी शेर आपको सुनाता हूँ बड़ा कमाल की पोएट्री करते हैं पंजाबी में कुछ उंजवी राहवा औखियाँ सन कुछ गलिज गमाजा तौक भी सी कुछ तो मेरे रास्ते भी मुश्किल थे और कुछ मेरे गले में गमों का हार भी पड़ा हुआ था कुछ उंजवी राहवा औखियाँ सन कुछ गलिज गमाजा तौक भी सी कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन कुछ सानू मरंदा शौक भी सी क्या बात नमस्ते सर आई एम हियर माय क्वेश्चन वाज दैट नाउडेज गजल्स फाइंड देयर वे इनटू इंडियन म्यूजिक एंड दैट इज हाउ पीपल एक्चुअली आर अवेयर ऑफ गजल्स सो माय फ्रेंड्स they kind of listen to Fevicol and they like it so that scares me a lot this is a question I have been thinking about since quite a few days is that how should I encourage them and divert them towards better forms of poetry and lyrics well if they like Fevicol it's rather a sticky problem but try your best देखिए ऐसा क्या है एक बात और बताओ लेट्स नॉट बी प्योरिटन्स हर तरह की चीज़ होनी चाहिए और हर तरह की चीज़ हमें अप्रिशिएट करने का हमें टैलेंट और कैपेबिलिटी भी होनी चाहिए
ऐसा कुछ नहीं है कि हम लिटरेचर का पुलपिट पीटने लगे हैं और हर चीज़ जो लाइट हार्टेड है, हर चीज़ जो थोड़ी सी ऐसी मज़े की टाइप की तफरीकी है उसको हम रिजेक्ट करें, वो गलत बात है। वो तो बड़ी बोरिंग सोसाइटी हो जाएगी, वो बड़ी हाईब्रोड हो जाएगी, वो भी नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर रहे कि सिर्फ लाइट हार्टेड हो जाए, सिर्फ फ्लिपेंट हो जाए, वो खराब बात। तो दोनों के लिए जगह रहनी चाहिए। मैं सुरेंद्र कुमार शलेश बोल रहा हूँ। जावेद साहब, हिंदी गज़ल और उर्दू गज़ल, हिंदी में उर्दू के शब्द आ रहे हैं और उर्दू में हिंदी के गज़ल शब्द आ रहे हैं, तो क्या ये आपको हिंदी गज़ल के बारे में इसमें क्या कहना है? क्या हिंदी हिंदी और उर्दू में लिखे जाने वाली गज़ल एक ही है या दो अलग अलग जेनर्स? देखिए, ये बड़ा अजीबी मसला है। दुनिया में दो ऐसी कोई ज़बानें नहीं हैं जैसी हिंदी और उर्दू हैं। इनकी 95% वोकेबलरी एक है। कोई भी जुमला उर्दू में आप एक सेंटेंस बिना हिंदी के शब्द के इस जुमला ही नहीं बना सकते, लिख बोल ही नहीं सकते। इन एनी एवरेज हिंदी डिक्शनरी देर आर एटलीस्ट 5,000 to 6,000 पर्शियन वर्ड्स। सो आर इन उर्दू, सो आर इन मराठी, गुजराती, लोगों को मालूम ही नहीं कौन सा शब्द कहाँ से आता है। कुछ जो मेन डिफरेंस इन लैंग्वेजेस में आया है वो बड़ा पॉलिटिकली क्रिएट किया हुआ है। जब हम पुराने शायरों को पढ़ते हैं तो उनकी ज़बान कुछ और है, बड़ी मिक्सी है, वो बाद में उसमें कुछ सेपरेशन हुए। जो मेन इशू है वो है स्क्रिप्ट, मगर लैंग्वेज स्क्रिप्ट तो नहीं होती है। जैसे पंजाबी है, पंजाबी 3 स्क्रिप्ट में लिखी जाती है। पंजाबी देवनागरी में लिखते हैं, पंजाबी फारसी रस्मुलख़त में लिखते हैं, इसमें उर्दू भी लिखी जाती है, और पंजाबी गुरमुखी में भी लिखते हैं, मगर वो तो रहती पंजाबी है ना भाई। तो लैंग्वेज इज नॉट स्क्रिप्ट, दैट फॉर श्योर। अगर मैं कुछ कुछ होता है KUCH HKUCH HOTA HAI लिख देता हूँ तो ये क्या इंग्लिश हो गई है या ये रोमन हो गई है? ये तो हिंदी ही रही कुछ कुछ होता है। तो एक बात मालूम हुई कि ये नहीं है लैंग्वेज, क्या वोकेबलरी है हमारी लैंग्वेजेस में। हम सबकी लैंग्वेज में इतनी लैंग्वेजेस के वर्ड है कि हम सोच भी नहीं सकते। मैंने एक बार इसकी मिसाल दी थी, आप लोग इजाज़त दें तो फिर दे देता हूँ। मैंने एक पिछले साल यही बात हो रही थी लैंग्वेज के बारे में, तो मैंने एक ऐसी कहा कि चलो एक मकान के एक कमरे में एक गोरा चिट्टा आदमी और एक नन्ना मुन्ना बच्चा बैठे थे, बावर्ची नाश्ता लाया, नाश्ते में तोस और उड़द की दाल थे। नाश्ता खाने के बाद आदमी ने चिक हटाई, संदूक खोला, उसमें से एक पिस्तौल निकाला और दीवार पर टंगी बंदूक ली और घर से बाहर चला गया। दरवाजे पे एक बाल्टी थी, उसे लात मारी और निकल गया। ये आप कोई ऐसा वर्ड आपको लगा जो मुश्किल है कि नहीं समझ आया? आओ अब जरा देखते हैं। मकान इज एन अरेबिक वर्ड, कमरा इज एन इटालियन वर्ड, इन कैमरा मीटिंग, ये कमरा जो है इटालियन से आया है। गोरा चिट्टा में चिट्टा पंजाबी है, नन्ना मुन्ना में नन्ना गुजराती है, उरत तमिल है, टोस्ट है इंग्लिश वर्ड है, चिक टर्किश वर्ड है, बावर्ची टर्किश वर्ड है, संदूक टर्किश वर्ड है, बंदूक टर्किश वर्ड है, पिस्तौल अंग्रेजी वर्ड है, बाल्टी पुर्तगीज है। जावेद साहब, तो क्या मैं इतनी लैंग्वेजेस बोल रहा था? नहीं भैया, मैं तो हिंदुस्तानी बोल रहा था, मैंने किसी भी लैंग्वेज के शब्द इस्तेमाल कर लूं। लैंग्वेज है सिंटेक्स, लैंग्वेज है ग्रामर। मैं अगर ये कहूं वो कमरा, वो हॉल एयर कंडीशन है, तो क्या मैं इंग्लिश बोल रहा हूं? जबकि दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड, हॉल और एयर कंडीशन अंग्रेजी है। इधर वो लगा है, उधर है लगा है, तो हिंदी हो गई। सिंटेक्स ने डिसाइड किया कि लैंग्वेज क्या है। अब उर्दू हिंदी की सिंटेक्स देखते हैं, क्या फर्क है उनमें? कुछ नहीं, कोई फर्क नहीं। एक
हद तो ये है कि जो हमारी फिल्में हैं, हमारे यहाँ कुछ पाकिस्तानी दोस्त बैठे हैं, उनसे पूछिए, वो कहते हैं आपकी उर्दू फिल्में बहुत अच्छी होती हैं, वो उसे उर्दू फिल्म समझते हैं। हमारे यहाँ क्या हो गया है कि मैं उर्दू बोल रहा हूँ तो जब तक आपकी समझ में आ रहा है आप समझ रहे हैं मैं हिंदी बोल रहा हूँ, जब आपकी समझ में आना बंद हुआ तो कल ये उर्दू बोल रहा होगा। ये डिवाइड ही आर्टिफिशियल है। एक चीज थी जो हिंदी से और उर्दू से बड़ी थी, उसका नाम था हिंदुस्तानी, और गांधी जी कहते थे इस देश की लैंग्वेज हिंदुस्तानी होनी चाहिए। वो कहाँ है? सच ये है कि हम आप जो बोलते हैं वो हिंदुस्तानी है। आप क्या जो दूरदर्शन पे हिंदी आती है वो बोलते हैं आप, या जो न्यूज़ में उर्दू आती है वो बोलते हैं? कोई नहीं बोलता हम में से, हम लोग हिंदुस्तानी बोलते हैं, उसे ज़बान ही नहीं माना जाता है। ये कमाल की बात। नमस्कार जावेद साहब, आपने गज़ल के काबा से रिश्ते की बात की और उसके मैखाने से रिश्ते की बात की, लेकिन गज़ल के औरत से रिश्ते की बात आपने नहीं की। क्या आपको नहीं लगता अगर औरत ना होती तो गज़ल बर्बाद हो गई होती? मैं पहले तो आपको ये बताऊं कि मैं किसी सवाल को सिर्फ सवाल नहीं समझता हूं, उससे आदमी के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। तो इतनी भीड़ में एक आप ही को एक कंसर्न था। नहीं, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। और गज़ल ओरिजिनली तो मतलब ही था महबूब से बात करना, लेकिन बहरहाल और भी गम है ज़माने में, मोहब्बत के सिवा और चीज़ें भी आ गईं। और रोमांटिक पोइट्री जो है वो बहुत खूबसूरत हुई है और बहुत कमाल की हुई है, कोई शक ही नहीं। अब ज़रा कम होने लगी है, ज़िंदगी भी कुछ ऐसी हो गई, लेकिन जो लिखा है लोगों ने रोमांटिक शायरी बहुत कमाल, कोई शक नहीं। और माफ़ कीजिए, गज़ल क्या है? आपने कहा कि औरत नहीं होती तो गज़ल ना होती, औरत ना होती तो आप होते हैं। नमस्कार जावेद साहब, जैसा कि आपने पिछले साल कहा था कि डायरेक्टर्स डिमांड करते हैं कि ये लिखो वो लिखो, सीला को जवान करो या मुन्नी को बदनाम करो, बट ना तो मैंने उस यूथ को देखा, और आपने भी कहा था मैंने भी उस यूथ को नहीं देखा, तो डायरेक्टर्स उस यूथ को कहाँ से देखते हैं? और दूसरा सवाल ये है कि मोस्टली जितनी भी गज़ल्स आती है उनमें दर्द का जिक्र होता है, खुशी का जिक्र बहुत ही कम किया जाता है, ऐसा क्यों? हाँ, ये सही कह रहे हैं आप। दरअसल क्या है कि ऐसा बिलीव किया जाता है साइकोलॉजी में दैट द वेरी डिज़ायर ऑफ क्रिएटिविटी टू क्रिएट समथिंग इज बेस्ड ऑन दिस फीलिंग दैट यू आर नॉट फीलिंग कंप्लीट, दैट यू आर नॉट कंटेंट। अगर आप हर चीज़ से खुश हैं, मुतमईन हैं, सेटिस्फाइड हैं, तो व्हाई वुड यू लाइक टू क्रिएट समथिंग? कुछ कमी है तब आप क्रिएट करना चाहते हैं। आप वो क्रिएट ग्रामोफोन करें या एरोप्लेन करें या एक पेंटिंग करें या एक पोएम करें, द डिजायर टू क्रिएट इज बेस्ड ऑन अ सेंस ऑफ फीलिंग ऑफ इनकम्प्लीशन। जब कुछ कमी है, जब कुछ उलझन है, जब कुछ दुख है, तो आप कुछ करना चाहते हैं उसे खत्म करने के लिए। तो मोर ऑफन देन नॉट पोएट्री जो है वो अपनी इनर फीलिंग्स को, जो रास्ता नहीं पा रही हैं कहीं, कुछ कहने का मौका नहीं हो रहा, कैसे कहें, कहाँ कहें, किससे कहें, वो उसमें निकलती है। अगर आप अंदर से पूरी तरह सेटिस्फाइड होंगे तो क्यों करेंगे शायरी? खुश रहेंगे? बहुत ज़्यादा खुश हुए तो भी कर लेंगे आप शायरी। लेकिन आपने एक बात नोट की है कि दुनिया में ज़्यादातर शायरी या तो पाइनिंग की है या मिलने की है, और एक बार मिल लिए उसके बाद शायरी बंद हो जाती है। आपने आफ्टर मैरिज के बारे में शायरी बहुत कम सुनी। हेलो सर, जावेद सर, आपने जिस बारीकी से गज़ल के ऊपर रोशनी दी उसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। और एक आपसे मैं गुजारिश करना चाहूँगा, अच्छा, मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि गज़ल और सूफी के रिश्ते पर, सूफिज्म के रिश्ते पर आप थोड़ी सी रोशनी दें तो काफ़ी बेहतर होगा। गज़ल और सूफी, सूफी धर्म, सूफिज्म है उसके ऊपर प्लीज। भैया आजकल क्या हो गया है, एक तो ये सूफी, माफ़ कीजिएगा, इज कमिंग आउट ऑफ माय इयर्स, ये
कुछ अब एक चीज चल पड़ी है सूफी म्यूजिक. देर इज नथिंग, आई कैन प्रॉमिस यू, देर इज नथिंग लाइक सूफी म्यूजिक. सूफी एक थॉट है, एक आइडिया है, म्यूजिक नहीं है. आप उसे किसी भी तरह गाइए. आजकल हमारी फिल्मों में भी सूफी गाने, हर गाने, जिस गाने में दो बार मौला डाल दो सूफी सॉन्ग हो गए. क्या है ये, क्या क्या किस्सा क्या है? अरे भाई, सूफी पोएट्स पैदा हुए हैं जिन्होंने कहा है कि गो बियॉन्ड रिलीजन एंड थिंक ऑफ स्पिरिचुअल वैल्यूज, थिंक ऑफ ह्यूमन वैल्यूज. ये तो ठीक है, उस पर अलग बात करेंगे. मैं तो ज़रा स्पिरिचुअलिज्म के भी खिलाफ हूँ, लेकिन वो टॉपिक इस वक्त का नहीं है. सवाल ये है, ये सूफी म्यूजिक क्या है? भाई कोई भी ट्यून में चार बार मौला गा दो, वही हो गई सूफी म्यूजिक. और कोई भी गाने में बस मौला मौला वर्ड, यार कुछ दिनों बैन कर देना चाहिए, बहुत हो गया. तो मुझे तो कुछ इससे कोई ख़ास दिलचस्पी है नहीं, आपको साफ बताऊँगा. एनी वे, एनी थिंग विच इज़ इवन रिमोटली रिलीजियस, वो ज़रा मुझे थोड़ा वेरी करती है कि क्या किस्सा किधर ले जा रहे हैं. बाकी ठीक है सब. शायरी जो है वो ज़्यादातर अच्छी शायर और अच्छे शायर वही हैं जो इन सब चीज़ों से दूरी थे. जावेद साहब, थोड़ा नज़्म को और बता दें, गज़ल और नज़्म में क्या फ़र्क? देखिए, गज़ल नज़्म समझना बहुत आसान है. जो भी आप तो इंग्लिश एजुकेटेड लोग हैं, नज़्म इज़ पोएम. नज़्म स्टार्ट्स विद अ सर्टेन आइडिया, इट्स अ कंप्लीट स्टेटमेंट विच एंड गेट्स कंप्लीटेड. वन थॉट, वन आइडिया, वो जैसे किसी भी पोएम में आप होगा. नहीं नहीं, काफ़िया तो उसमें हो. पोइट्री, भाई पोइट्री जो है प्रोज से क्यों डिफरेंट है? दोनों में वर्ड्स तो वही इस्तेमाल होते हैं. व्हाट मेक्स पोइट्री नॉन प्रोज? बिकॉज इट हैज सर्टन राइम, सर्टन. नाउ यू हैव फ्री वर्स ऑल्सो. नाउ जिसे हम कहते हैं आज़ाद शायरी, वो भी है. लेकिन फ्री वर्स ऐसा है जैसे कि जब एक पंडित जसराज गा रहे हैं, तो पंडित जसराज की सारी ताने एक मीटर में तो नहीं होती ना, लेकिन वो आएंगी सम पे ही. उनकी स्कैनिंग आप कीजिएगा तो चल सेम रिदम में रही हैं. मैं आपको मिसाल देता हूँ, मैं अपनी एक नज़्म की मिसाल दे. मैंने एक नज़्म लिखी थी, वो कमरा याद आता है. अब उसमें देखने में लाइनें छोटी बड़ी हैं, ये फ्री वर्स की बात, लेकिन अंदर उसके वो म्यूजिक और ताल सेम है. मैं जब भी जिंदगी की चिलचिलाती धूप में तप कर, मैं जब भी दूसरों के और खुद के झूठ से थक कर, मैं सबसे लड़के खुद से हार के, जब भी उसे कमरे में जाता था, वो हल्के और गहरे कत्थई रंगों का एक कमरा, वो बेहद मेहरबान कमरा, जो अपनी नर्म मुट्ठी में मुझे ऐसे छुपा लेता था जैसे कोई माँ बच्चे को आंचल में छुपा ले प्यार से डांटे. ये क्या आदत है जलती दोपहर में मारे मारे घूमते हो तुम. नाउ पेपर पे आप जब लिखेंगी तो ये लाइन छोटी बड़ी है ना. अब मैं इसे पढ़ता हूँ तेज़ी से. मैं जब भी ज़िंदगी की चिलचिलाती धूप में तप कर, मैं जब भी दूसरों के और खुद के झूठ से थक कर, मैं सबसे लड़के खुद से हार के, जब भी कमरे में जाता था, वो हल्के और गहरे कत्थई रंगों का एक कमरा, वो बेहद मेहरबान कमरा, जो अपनी नर्म मुट्ठी में मुझे ऐसे छुपा लेता था जैसे कोई माँ बच्चे को आँचल में छुपा ले प्यार से डांटे. कि जलती है, ये क्या आदत है जलती दोपहर में मारे मारे घूमते हो तुम. तो वो रिदम अंदर एक है और वो ताल पे ही ख़त्म होगा. तो वो ये जैसे राग गाना है जो पाबंद है, जो मीटर में है, गज़ल या नज़्म, वो ऐसे है जैसे गीत हो. और ये जो फ्री वर्स है वो रागदारी है. मगर म्यूज़िक इनहेरेंट दोनों में है. पोइट्री एंड म्यूज़िक ऑन वन लेवल आर सेम. दे आर, एज पाइथागोरस हैज सेड, इट्स प्योर मैथमेटिक्स. चाहे वो म्यूज़िक हो चाहे पोएट्री हो, उसमें इतना सा. और जो ट्रेन पोएट है, मैं आपको बताऊं, उसके सामने आप शेर सुनाइएगा, जो एक्सपीरियंस पोएट, उसका एक लाइन और दूसरी लाइन में 1/4 ऑफ अ सिलेबल का डिफरेंस होगा, उसे मालूम हो जाएगा कि हिसाब में गड़बड़ है.
वन फोर्थ ऑफ अ सिलेबल इज मिसिंग, की को इतने में डिफरेंस, उसे पता चल जाता। तो ये पोएम में भी है, फ्री वर्स में भी है, काफिया जरूरी नहीं है वहां पर, मगर मीटरिंग होना जरूरी है, भले वो रेगुलर मीटर में हो या फ्री वर्स, वरना फिर वो पोएट्री नहीं है। सच अ डिलाइट जावेद साहब, एंड हैट्स ऑफ यू टू फॉर कॉइनिंग द आइडिया ऑफ द, आई एम हियर फॉर कॉइनिंग द आइडिया ऑफ द स्कूल ऑफ पोएट्री, एंड आई विल बी योर फर्स्ट स्टूडेंट इफ यू स्टार्ट वन, वी ऑल लुक फॉरवर्ड टू इट। But my question to you is, do you really believe in the idea that poetry can be taught? Can singing be taught? That is what I am asking you. You talked can about painting the, be taught? You talked about the idea of the school of poetry. You cannot, so. Yeah. Singing can be taught. Painting can be taught. Yes. Taught to people who are singers. Taught to people who are painters. So poetry can be taught to the people who are poets. So what do you mean by the teaching of poetry? You mean to teach the craft of poetry, right? Yes. Which is equally important. Yeah. Which is equally important. You know, in an art school, they can't teach you imagination. You can't teach you fantasy. They can't inject passion in you. But they can teach you different schools of painters. They teach you, if you want to achieve this effect, what are the ways you can achieve this effect and so on. In singing, they can't change your vocal cords. But yes, they can train your vocal cords. They can tell you about ragas and raginis. They can tell you that how you should feel and understand the nuances of a shruti. That you will learn there. And a trained voice, if a person, anybody who knows music, would listen to a singer in one line, that person would know this is a trained singer or not a trained singer. How? All of them have vocal cords. All of them have good voices. Even untrained singers can have exceptionally good voices. But that will come through. I mean, there are exceptions like Kishore Kumar, who is not a trained singer. But I'm afraid you cannot become, leave aside Bhimsen Joshi, even in commercial singing, in cinema singing, you can't become Lata Mangeshkar without training. And perhaps that's an exception, you can't even become after training also. Sir. Sir, I have a question for you. I've had the privilege of studying Urdu for 6 years, and as I meet more people, and you know, they want to learn more about Spanish and French and, you know, other European languages, I want to understand, how do you feel when you see probably lesser people knowing about a language as beautiful as Urdu? It's very sad. It depresses me. And you know, Urdu has been sacrificed on the altar of subcontinent's politics. You know, it's strange. What happened with Urdu was tragic. A language was by temperament secular, liberal. I can say that with total confidence that there is no language in India where you will find the kind of poetry Urdu has about Holi, Diwali, Krishna Janam. No language, the kind of poetry Urdu will give you, 200 years old, 300 years old. On Ram, on Shiv Parvati Milan, poetry, poems after poems, Masnavis after Masnavis on them, on Hindu deities. There's so much of festivals. And suddenly, what happened to Urdu? And not one particular group can be blamed for that. I mean, it was a conspiracy all around. People who were so-called protectors of Urdu were participants in that conspiracy. Languages have regions. German is the language of Germany. French is the language of France. English of England. Chinese of China. Punjabi from Punjab. Gujarati from Gujarat. Bengali from Bengal. Languages belong to region. Language cannot belong to a religion. It's not possible. It's illogical.
And what happened? That mutually the right wingers, mutually the fundamentalists, took it from its roots, from where it was born and brought up, and planted it or imposed it on regions where it did not belong. The main bone of contention, beside their economic differences, was the language also of Bangladesh. 10 crore Muslims of Bangladesh said, we don't want to learn Urdu at the cost of Bengali. And they were justified. I love Urdu, it's my mother tongue, and they love Bangla because it was their mother tongue. 10 crore Muslims said, we will not learn Urdu. And they were saying that Urdu is a language of Muslims. Today, Pakhtun, or say Sindhi, or Saraiki, they are very upset that they are being taught Urdu at the cost of their own languages. Understandable. And what a tragedy that today in Delhi and Lucknow, where Urdu was born and brought up and nurtured, people can't read it. So it's sad, you know. I mean, with all due respect to my Pakistani friends who are sitting here somewhere, they had made 2 claims. One was Kashmir, another was Urdu. Both of them were wrong. On that note, we'll take one last question. Javed Saab. Ek second. Main khadi ho gayi hu, chalu ho jaun. Chalu to mat hoiye. Ladies first, fir aap le lijiyega. आपने ठीक कहा था कि अगर बचपन से माहौल रहे पोएट्री का एंड ऑल, तो बच्चे वैसे ही बड़े होंगे. हमारे घर में मधुशाला चलती थी. एक प्रॉब्लम है, मैं उर्दू पढ़ नहीं सकती. उर्दू समझ सकती हूँ क्योंकि 95% जैसे आपने कहा सेम है. नाउ प्रॉब्लम ये है कि हम लोग बुक शॉप जाते हैं, बोलते हैं हमारे मुझे गज़ल की किताब दो या शायरी की किताब दो, हमें पढ़ना है. तो या तो वो उर्दू में लिखी रहती है, वो उर्दू स्क्रिप्ट में, या वो इंग्लिश में लिखी रहती है. An explanation is also in either English or in Urdu. But there is no Hindi script. Shabd to Urdu rahega, par wo Hindi script mein rehne se samajh mein aur acche se aati hai. Aur agar wo explanation bhi Hindi mein ho, Hindi script mein, to wo aur acche se ukhar ke aati, na ki English explanation ho. तो इसका कुछ होता नहीं है. एंड मैं ये आपके सामने इसलिए रख रही हूँ कि अगर आपने कॉपीराइट बिल थ्रू करवा दिया है और हम लोग लॉयर्स के दिमाग ख़राब हो गए हैं उसके बाद, तो ये तो आप ज़रूर करवा सकते हैं कि एक हिंदी शायरी की किताब निकलवाएं जिसमें एक्सप्लेनेशन भी हिंदी में हो. देखिए, मुझे हैरत है कि आपको ये परेशानी हुई, इसलिए कि आज उर्दू शायरी जो हिंदुस्तान में बिक रही है, बेहद बिक रही है, वो देवनागरी में ही है. और जैसे मैं आपको बताऊं, उर्दू का कोई भी प्रोमिनेंट पोएट जो है वो आपको अवेलेबल है देवनागरी में, कोई सा भी. नहीं, एक्सप्लेनेशन तो शायद नहीं होगा उसमें. हाँ, ये तो सही है. तो एक काम कीजिए, एक दो किताबें ले लीजिए एक की जगह, एक ये किताब खरीदिए और एक उर्दू हिंदी डिक्शनरी ले लीजिए. मेरी किताब में तो है, आप देखेंगे अगर, लावा में भी और तरकश में भी मैंने कोई भी डिफिकल्ट, जो मुझे लगा अनफेमिलियर वर्ड है, उसके मीनिंग वहीं साथ में ही दिए हैं. आई हैव डन दैट, जो आप कह रही. लेकिन नहीं होता तो डिक्शनरी ले लीजिए, उसमें क्या है. ओके, आई नो देयर आर मेनी पीपल विद मेनी मोर क्वेश्चंस. देखिए आप, ओके, वो बेचारे आप, ओके, वन मोर क्वेश्चन. रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन भी नहीं होना चाहिए. जी, जी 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 जी, बहुत सही कह रहे हैं आप नहीं सही कह रहे हैं. जी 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 जी, मैं बताता हूँ. ये सही बात कह रहे हैं, मैं कुछ ज़रा शर्मा गया था कहते कि शादी के बाद की ज़िंदगी पे शायरी वारी नहीं होती है. लेकिन मेरे फादर ने एक किताब लिखी थी, घर आंगन, जो पूरी किताब जो है वो वाइफ और हस्बैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से पोइट्री है उसमें. और जो एक विवाहित गृहस्थ जीवन की छोटे छोटे सुख हैं, छोटे छोटे पल हैं,
उन्हें उसमें कैप्चर किया गया है। घरांगन भी हिंदी में आपको देवनागरी में मिलेगी जी जी, तो वो उसमें ऐसा ज़रूर है, आप सही कह रहे हैं। Okay, thank you so much for being here. We have another session after this, so I'm sorry we have to end now. But thank you so much, Javed. Ladies and gentlemen, all good things come to an end, and unfortunately, this very, very interesting session with Javed Saab has come to an end. Okay, after the ghazal. Okay, okay. Popular request, Javed Saab. चलिए तीन चार शेर सुना देता हूँ आपको। जिधर जाते हैं सब, जाना उधर अच्छा नहीं लगता। जिधर जाते हैं सब, जाना उधर अच्छा नहीं लगता। पामाल रस्ते ट्रॉडन पाथ, मुझे पामाल रस्तों का सफर अच्छा नहीं लगता। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। बहुत हैं फायदे इसमें, मगर अच्छा नहीं लगता। गलत बातों को खामोशी से सुनना, हामी भर लेना। बहुत हैं फायदे इसमें, मगर अच्छा नहीं लगता। मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती। खुददारी, सेल्फ रिस्पेक्ट। मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती है। किसी का भी हो सर, कदमों में सर अच्छा नहीं लगता। थैंक यू वेरी मच जावेद साहब फॉर दैट मोस्ट एंटरटेनिंग एंड थरली एंजॉयबल सेशन। थैंक यू शेनिज, थैंक यू। Way for Javed Saab, and please don't swamp him. Thank you. Please clear the way. He hasn't eaten lunch. He's going to eat lunch now, so please make way for him. Thank you.